Good morning, students. In today's class, we are going to start sound of vowel A. We will learn how to pronunciate the vowel A. Okay? आज की क्लास में हम सीखेंगे कैसे हम pronunciate करेंगे vowel A को. All right? So let's begin our session. R A T rat. R A T rat. C A T cat. C A T cat. B A T bat. B A T bat. M A T mat. M A T mat. R A T rat. R A T rat. C A T cat. C A T cat. B A T bat. B A T bat. M A T mat. M A T mat. Rat, cat, bat, mat. स्टूडेंट्स, इसी तरीके से आपको बाकी के वर्ड्स की प्रैक्टिस करनी है. ठीक है, मैं आपको अभी इसका स्क्रीनशॉट सेंड कर दूंगा. प्रैक्टिस कीजिए. जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपकी फ्लुएंसी आएगी. आप इसको ग्रैस्प कर पाएंगे और आप इसको इजीली पढ़ पाएंगे. ठीक है, सो प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा हो सके उतनी कीजिए. ऑल राइट, एक बार और रिपीट कर लेते हैं. R A T rat. C A T cat. B A T bat. M A T mat.